आज हम बात करने वाले हैं आयुषास अडोलसा कफ सिरप के बारे में। त्रिगुणी एक्शन फार्मूला है। अडोलसा, तुलसी, हल्दी, कंटकारी, यष्टि मधु और भी बहुत बेहतरीन जड़ी बूटियां इसके अंदर शामिल होती है। गीली खांसी और सूखी खांसी दोनों खांसी के लिए इसका फायदा जो देखने को मिलता है। प्राइस 90 रुपये है। 100 ml की पैकिंग में आती है। बात करें इसे लेना कैसे है, तो इसे बच्चों को 5 ml 2 से 3 बार आपको दिन में देना है और बड़ों को 5 से 10 ml दिन में 2 से 4 बार आप इसे दे सकते हैं। लेते समय बोतल को अच्छी तरीके से हिला लीजिए। ऐसे ही आयुर्वेदिक हेल्थ रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।